नमस्तुभ्यम। आज मैं आपको आपका परिचय धर्मेश्वर है, जो गॉड है, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, उनसे परिचय करवा रहा हूँ। एनी वन ऑफ यू, हैव यू एवर सीन गॉड? आप में से किसी ने भी क्या ईश्वर के साक्षात्कार किए? यस, एवरी मोमेंट ऑफ योर लाइफ आप ईश्वर के साक्षात्कार कर रहे हैं। बट वेयर ही इज, वो कहाँ है? अनंत ब्रह्मांड। हम जिस ब्रह्मांड की बात करते हैं, हजारों ब्रह्मांड है जिसको हम चराचर कहते हैं। वेयर इज, आपके मेरे जो आदि अनंत जो है ध्वनि है, शब्द है, ओम, ओंकार, ही ईश्वर का रूप है, उसी में वो विद्यमान है। आप सब जानते हैं, जो संस्कृत भाषा है सारे विश्व की भाषाओं की जननी है, और इसके जो शब्द हैं, जो ध्वनि है, संगीत है, वो देवादिदेव महादेव शिव के डमरू से उत्पन्न हुए, ऐसे कहा जाता है। आई ऊणा रे लिख ई ऊ ए ओच, लाइक दैट। तो ये ओम जो शब्द है, ये शब्द है या प्रतीक है या ध्वनि है, आपको सुखद आश्चर्य होगा कि 2018 में जुलाई महीने में नासा, विश्व की सबसे प्रतिष्ठित जो वैज्ञानिक संस्था है, उसने इस तथ्य की पुष्टि की है कि सूर्य की ध्वनि ही ओम है। यानी इट इज लाइक द साउंड ऑफ ओम। यानी गॉड मैनिफेस्टेड हिमसेल्फ इन द साउंड ऑफ यूनिवर्स। माने ईश्वर ओम के रूप में, ध्वनि शब्द के रूप में समस्त चराचर में विद्यमान है। जो वाइब्रेशन, मेरे में अंदर वाइब्रेशन हो रहा है, आपके अंदर वाइब्रेशन हो रहा है, पृथ्वी चलायमान है, एवरीथिंग मूविंग, और वाइब्रेशन हो रहा है, एक ध्वनि हो रही है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, अणु, ये सारे जो है एक आवाज, और वही आवाज ओम के रूप में हम आदिकाल से ओम का जाप करते आ रहे हैं। हमारे जो महान ऋषि थे, दे वर साइंटिस्ट, वैज्ञानिक थे बहुत बड़े। उन्होंने प्रकृति के गूढ़ तत्वों को अपने में समाहित कर दिया था। और उस जमाने में, यानी वेदों में जो है श्रुति के द्वारा सुन करके, ये आवाज सुन करके वेदों में सबसे पहले इसका वर्णन आया है, उपनिषदों में इसका वर्णन आया है। सनातन धर्म जो मानव सभ्यता का आदिकालीन धर्म है, उसकी उत्पत्ति में ये ओम शब्द निहित है। अब आपने ओम शब्द को देखा होगा। मैं ओ और मौ की बात नहीं कर रहा हूं, मैं प्रतीक की बात कर रहा हूं, चिन्ह की बात कर रहा हूं, जो वैदिक संस्कृत में लिखा हुआ है। चिन्ह, एक ऊ, ब्रह्मा का प्रतीक, सृजन,
क्रिएशन। दूसरा ऊ विष्णु, पालन, प्रिजर्वेशन, टू सस्टेन, मेंटेनेंस। और तीसरा ऊ, दोनों ऊ के ऊपर तीसरा ऊ जो लगता है ऐसे करके, महेश, संहार करने वाले सृष्टि का। लेकिन ये तीनों जो त्रिमूर्ति है, तीनों गॉड है, उनको शक्ति कहां से प्राप्त होती है? अर्धचंद्रमा और उसके ऊपर बिंदु, यानी दुर्गा, लक्ष्मी, सरस्वती। कितना अनूठा समागम है। और इसीलिए जो हमारे वैदिक मंत्र हैं, सनातन धर्म के मूल तत्व हैं, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः, ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुक बंधनात् मृत्युमुक्षीयमामृतात्, यह गायत्री मंत्र, ओम भूर्भुवस्सुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। यानी कोई भी हम शुभ काम जब शुरू करते हैं तो पहला जो अक्षर है वो ओम है, और ओम ही गॉड है। आपको सुनकर सुखद आश्चर्य होगा कि बाइबल, जो क्रिश्चियन धर्म की पुस्तक है, उसमें भी इस तथ्य को स्वीकारा गया है कि आदिकाल से देयर वॉज ए वर्ल्ड, एक संसार था, एंड देयर वॉज ए गॉड, और वहां ईश्वर भी थे। और फिर क्या कहते हैं? द वर्ल्ड इज गॉड। ये दुनिया ही, ये चराचर ही, ये ब्रह्मांड ही सारे ईश्वर का रूप है। जब हम ओम का उच्चारण करते हैं तो हमारा सीधा संपर्क जो है प्रकृति से, प्रकृति के सारे तत्वों से, क्षिति जल पावक गगन समीरा, आकाश, ब्रह्मांड, सब से हमारा संपर्क हो जाता है। अब आपको सुन के बड़ा ताज्जुब होगा कि दुनिया में किसी भी शब्द की उत्पत्ति बिना घर्षण के नहीं होती है। जैसे आप ताली बजाएं, लेकिन ओम ये शब्द तो नहीं है, लेकिन उसका उच्चारण शब्द की तरह किया जाता है। थ्री वर्ड्स, ओ उ म, यानी इनका जब उच्चारण हम करते हैं तो किसी भी जो है अंग की, जीव की, तालु की, किसी भी चीज की हम सहायता नहीं लेते हैं। इंडिपेंडेंट, फंडामेंटल, मौलिक ध्वनि है। गूंगा, यानी विदाउट टेकिंग हेल्प ऑफ एनी ऑर्गन ऑफ द बॉडी यू कैन चांट ओम। अब जब वाइब्रेशन का भी, इसका भी तरीका है। जब हम ओम का उच्चारण करते हैं तो एक तो साधारण है कि ओम, एक जो योगी लोग सही विधि से बताते हैं कि ओ, जब हम ओ का उच्चारण करते हैं तो जो हमारे नाक के द्वारा जो हवा हम अंदर लेते हैं, हमारी नाभि स्थल जाती है, जिसको हम ब्रह्म कहते हैं। दिस इज सिंबल ऑफ क्रिएशन। माँ के गर्भ में जब बच्चा रहता है तो ये जो वोकल कॉर्ड यहाँ से होके जाती है, वहाँ, सॉरी नॉट वोकल कॉर्ड, ये नाभि से जो कॉर्ड जाती है, खाना, ऑक्सीजन, इसी से जो है बच्चे का पालन पोषण होता है। तो इट इज ए सिंबल ऑफ क्रिएशन। और कहते हैं कि 78,000 जो नाड़ी है, नाड़ी तंत्र, वो सब यहाँ मिलती है। तो जब हम जब यहाँ जाता है तो सारे नाड़ी तंत्र जो है हमारे जागृत हो जाते हैं।
जब हम ऊ का जो है उच्चारण करते हैं, ऊ, हमारे फेफड़ों में ब्लड सर्कुलेशन हमारा बढ़ जाता है। और जब हम मौ का उच्चारण करते हैं, मोम, तो जो हमारी वोकल कॉर्ड है, हमारे जो ये साइनस और ऊपर का जो हमारा मस्तिष्क है, जागृत होता है। तो योगी लोग जो इसको जानते हैं, आई एम नॉट ए एक्सपर्ट, आप किसी एक्सपर्ट की राय लें। तो जब ओम का जाप किया जाता है, 2/3 नाक से अंदर की तरफ आपने सांस लेनी है एंड 1/3 आपने सांस छोड़नी है। यानी 1/3 आपने नाक से छोड़नी है और 2/3 आपने अंदर लेनी है। मैं बताऊंगा आपको कैसे करना, प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। और सबसे बड़ी बात ये, जैसे मैंने कहा कि ईश्वर से तो आपका साक्षात्कार होगा ही, आप भी स्वयं ईश्वरमय हो जाएंगे। आपने देखा होगा आभा, जो महान व्यक्तित्व होते हैं, राम को देखा होगा, कृष्ण को देखा होगा, औरा प्रकाशी उनके मुखमंडल पे छाया रहता है। तो जो आपका औरा है, ये मंत्र जाप करने से आपका जो औरा है वो बढ़ जाता है। जब आप ओम का शांत चित्त होकर के उच्चारण करते हैं तो उसमें 4 एलिमेंट्स होते हैं, ओ, उ, म एंड साइलेंस। नो वरी, नो टर्मोइल। आंखें बंद कीजिए, दुनिया की चिंताओं से दूर ब्रह्मनाथ में आप लीन हो जाते हैं। एकाग्रता, कंसंट्रेशन, तो एंजाइटी है समाप्त हो जाती है। क्रोध पे आप विजय पाते हैं। जो आपका नाड़ी तंत्र है वो जागृत हो जाता है। जो बच्चे हैं उनकी याददाश्त बढ़ जाती है। कहते हैं यदि कोई महिला किसी कारणवश मातृत्व के सुख से वंचित है और ये लगातार इस मंत्र का सही विधि से जाप करती है तो उसे मातृत्व का परम आनंद, सौभाग्य प्राप्त हो जाता है। तो आइए, आप जो मैं कह रहा हूं, वॉक थ्रू टॉक, इसको खुद तजुर्बा हासिल करें, करके देखें। कैसे करें? किसी एक्सपर्ट की राय लेना ना भूलें। जब लगातार आप कुछ मिनटों तक हर दिन इस मंत्र का जाप करेंगे तो आप स्वयं देखेंगे कि यू आर ए डिफरेंट मैन। उल्लास, उमंग, आनंद, आभा से भरपूर। तो आइए, मैं इसको जाप करने की विधि आपसे साझा करता हूं। ये देखिए, दोनों जो मेरे घुटने हैं वो मैंने क्रॉस किए हुए हैं। ये मुद्रा बना रखी है, ये तर्जनी है और ये अंगूठा है। तो इसको तर्जनी से अंगूठे को ऐसे दबा करके मुद्रा आंखें बंद करनी है।
अपनी सुविधा के हिसाब से शुरू में 1 मिनट, 2 मिनट, 5 मिनट्स इफ़ यू डू एवरी डे, तो निश्चित ही आपका जो ये चराचर है, जो परब्रह्म है, उससे साक्षात्कार होगा। आप स्वस्थ और आनंदित रहेंगे। पुनः किसी अन्य वीडियो के साथ आपसे साक्षात्कार होगा। तब तक के लिए अलविदा।